हमका नवा फोन दिया है दे। जिद तक दरवाजा की पीटे तो चुपचाप खोल दे। अरे दादी ताई दादी चश्मा बैग और इतना सजीदा जी है, बात का बा? दादी तो और बुढ़ाइते में फिर से शादी करी है, फिर से अपन हम शादी करब। ओ यस। ए लड़की इधर आ। ते बैग में का भरे है? हम बैग में भरे है पुदीना। तना के चाहे का पुदीना? पेट में गैस बा? हाँ। सर दर्द करत बा? हाँ। खांसी हुआ होत बा? अरे हाँ भाई हाँ। तो विराट घबरात कहे है, लहरा पुदीना खा सब ठीक हो जाये। ये हरा पुदीना खा से पदासो लागत ही। अरे हाँ भाई हाँ। क्या हुआ? मुड़ी में हमारी चुमा काटा थी। बैठो। जब मुआ ना धोबे तो चुमा तक कटबई करी। रोज धोआ का चुमा ना कटी। आज मुआ ते नहीं धोआ रहे ना। तबे तो कटबई भाई नहीं। अब रोज मुआ धोबे ना। अच्छा। और जाने मन। ए तो कटे आप लोगन खाते हम लेके आई गई पुदीना से बना साबुन। देखी कैसन बा? तो तुम 5 लोकल पोकल साबुन ना लगाओ करा, नहीं तो खजूरी हो जाये। ये देखा तुरंत ही साबुन लगाओ गोर हो गई, एकदम लबलबाए लगी। ये बहुत मस्त साबुन बा। दे हमार साबुन। यह ग्लोरी सड़ा पुदीना का बना हुआ साबुन। पहला फायदा देह में लगाओ तो गुदगुदी हुई, और दूसरा देह में चुनचुनी हुई, और तीसरा मस्ती चढ़ी। 1 2 3 लगाओ ग्लोरी, शरीर माँ की रातों दिन। ग्लोरी मस्त साबुन। कुछ भी मजा आया।